नमस्कार दोस्तों, फार्मिंग गुरुज यूट्यूब चैनल में आइए आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, हमारा जो देसी गौवंश में जो अद्भुत नस्ल की पहचान, साहिवाल गाय की पहचान के बारे में हम बड़ी भ्रमित रहते हैं। दोस्तों, अपने स्क्रीन पर जो आप देख रहे हैं ये साहिवाल नस्ल की सर्टिफाइड गोवंश गोधन है। तो हमारे साथ डॉक्टर साहब प्रदीप जी आज इसकी फुल डिटेल बताएंगे और यदि आपने इस वीडियो को पूरा देखा तो आप साहिवाल गाय को बड़े अच्छे से पहचान पाएंगे। हमारा देसी गोवंश, देसी गोधन है और आजकल युवा वर्ग इसके पीछे बड़ा ही उत्साहित है। और देसी गाय पालन की जहां तक बात आती है तो साहिवाल है और गिर नस्ल की गाय को प्राथमिकता देते हैं। तो हम यदि साहिवाल गाय खरीदें तो कैसे खरीदें और कैसे पता चले कि वास्तव में हमारी जो गाय, जिस गोधन को हम सेलेक्ट कर रहे हैं वो प्योर ब्रीड है। तो डॉक्टर साहब, आपका फार्मिंग गुरुज यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। तो डॉक्टर साहब, आप साहिवाल जो हमारी देसी गोवंश का गोधन है उसकी डिटेल, आप फुल डिटेल आज इस वीडियो में बताएं कि कैसे कोई नया युवा पशुपालक इस नस्ल का चयन करना चाहे तो इसको चयन कर सके। तो आज डॉक्टर साहब आप बारीकी से एक एक चीज के बारे में बताना शुरू करें कि साहिवाल को कैसे पहचाने। जो ये अपने आपके पास सामने खड़ी है ये हमारी साहिवाल प्योर गाय है। अच्छा जी। जो ये झज्जर अभी चैंपियनशिप हुई थी उसमें फर्स्ट प्राइज लिया इसको। अच्छा, ये जो अभी हरियाणा राज्य के झज्जर जिले में जो प्रतियोगिता हुई थी उस प्रतियोगिता में भी इस देसी गोवंश ने, इस गोधन ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है। तो बिल्कुल नो डाउट ये सर्टिफाइड ब्रीड है। इसको आप बिल्कुल बारीकी से एक एक चीज देखें। हाँ डॉक्टर साहब, आगे बताइए सर। तो जो इसका ये जो नीचे का ब्रेसलेट होता है, डॉक्टर साहब ने बताया कि ब्रेसलेट, और मैं इसको ट्रांसलेट करके आपको बताऊं तो गल कंबल है या चादर भी जिसको बोलते हैं हरियाणवी भाषा में, ये है वो गल कंबल जो इसकी एक विशेष पहचान के रूप में इसको ये और गाय से इसका बड़ा होता है। और गायों की तुलना में ये जो आप यहाँ से देख रहे हैं, ये यहाँ से आप देख रहे हैं, इसको हम गल कंबल बोलेंगे। ये जो है और गायों की तुलना में ये बड़ा होता है इसका साइज। हाँ जी डॉक्टर साहब। और ये जो होता है ये लचकदार होता है, हलता है ये बड़ा होता है, लचकदार होता है, डॉक्टर साहब ने बताया। हाँ जी। और जो ये अपने जो इसका जो नाभि होती है पहचान माथे की और थोड़ी सी डॉक्टर साहब एक बार आप बताओ। और जो अपने और नस्ल होती है इसके जो आकारी होता है ये थोड़ा आगे से उभरा होता है बीच से। अच्छा, ये जो मिडल हेड जिसको बोलते हैं ये आकार थोड़ा सा उभरा हुआ होता है। ये डॉक्टर साहब ने हाथ लगा के बताया एक बार। और जो इसके कान और जो ये आइज वगैरह है, जो ये मजल होती है ये जैसे ब्लैक होती है। अच्छा। हाँ, जैसे किसी ब्लैक है, काजल डाल रहे हैं। हाँ। और ये देखिए डॉक्टर साहब ने ये बताया कि जो इनकी आंखों की, हम देसी भाषा में बोले तो भौं जिसको बोलते हैं हिंदी में, ये ब्लैक होती हैं, ये काली होती हैं। हाँ जी डॉक्टर साहब, इसके आगे और जैसी नाभि होती है। डॉक्टर साहब, उससे पहले आपको बीच में एक बार रोकना चाहूंगा। आप ये थोड़ा हम्प के बारे में और बताएं, थुई के बारे में कि। हाँ जी, जो ये हम्प होता है अपने ये साहिवाल के अंदर होता है, जैसे कि इसके है उभरा हुआ होता है। और जो हम्प होता है, और जो ये अपने क्रॉस स्पीड वगैरह होती है उसको ये नहीं होता। और इसके बाद एक गाय और भी दिखाऊंगा आपको। क्रॉस ब्रीड की जो गाय होगी, देसी नस्ल की गाय नहीं होगी तो उसको ये हम्प नहीं होगा। ये तीसरी पहचान डॉक्टर साहब ने बताई। हाँ जी। और जो ये जो नाभि होती है, ये जो नाभि है इसके ऊपर विशेष बात रहती है क्योंकि यह नाभि गिर नस्ल की गाय में भी होती है, राठी और रेड सिंधी उसमें भी होती है, लेकिन इसकी पहचान विशेष चीज है। ये आप देखिए। हाँ डॉक्टर, इसका ये डब्लू आकार होता है जी। अच्छा, ये जो है नाभि, डॉक्टर साहब ने बताया कि इसका डब्लू की तरह आकार होता है। ये बीच में ये चीज देखिए, ये नोट करिए आप सबसे ज्यादा, ये आकार मिलेगा प्योर साहिवाल गाय का। सूंड से कोई मतलब नहीं है। सूंड मैंने बताया कि और भी नस्ल में होता है, लेकिन जो साहिवाल नस्ल की गाय होती है उसमें यह डब्लू के आकार का मिलेगा, बीच में कट इसमें मिलेगा। ये आपको दोबारा दिखाने का मैं प्रयास कर रहा हूं ताकि आप अच्छे से समझ पाए। हाँ जी डॉक्टर साहब। और जो इसका जो दूध का कैपेसिटी होती है ये थोड़ा ही बहुत ही टाइम ड्राई करते हैं इसको। अच्छा। और बहुत लंबा टाइम तक दूध देती है, लंबे समय तक दूध देने वाली ये नस्ल है और ड्राई पीरियड इसका बहुत ही कम है। खर्चा भी बहुत ही कम है। और ये बहुत ही कम बीमार पड़ती है।
अच्छा अच्छा। हाँ, और जिसका रख रखाव है थोड़ी ही जगह में अपना रख रखाव कर लेती है ये, इसको ज्यादा जगह की जरूरत भी नहीं होती। और ये इतने लंबे जो ऊंचे शेड बनाते हैं युवा पशुपालक है जो मिक्स ब्रीड नस्ल के लिए, तो डॉक्टर साहब ने कहा कि इसके लिए उन सब की इतनी जरूरत नहीं है, वो दिखावे की जरूरत नहीं है, यही बात ना डॉक्टर? हाँ सर, हाँ ऐसे ही है। और जो इसका दूध होता है और जो अपने ये बिल्कुल एकदम एक्यूरेट बढ़िया होता है पीने के लिए और स्वादिष्ट होता है। हाँ जी डॉक्टर साहब, ये जो बैकबोन है इसके बारे में और बताइए आप थोड़ा सा कि राठी की तुलना में साहिवाल की और इसकी क्या तुलनात्मक अध्ययन हम कर सकते हैं? ये इसको बोलेंगे हम बैकबोन है। जो ये होती है, ये जो राठी गाय होती है उसकी बिल्कुल सीधी होती है। राठी नस्ल की जो गाय होगी उसकी बिल्कुल फ्लैट होगी, और साहिवाल नस्ल में इसमें लचक होता है, बीच में इसमें लचक होता है, यदि आप जैसे ये देख है। पा रहे हैं तो ये देखिए। और इस बैकबोन का बड़ा ही वर्णन है, बड़ा ही महत्व, इसको सूर्य केतु नाड़ी, और ऐसा कहा जाता है कि जो इसके दूध में जो, तो दोस्तों ये तो हमने वैज्ञानिक जो बात थी वो इसकी जानी है। और इस बैकबोन का हमारे धर्म ग्रंथों में, शास्त्रों में बड़ा उल्लेख है, बड़ा ही वर्णन है कि ये बैकबोन दुनिया का एकमात्र ऐसा जीव है जो इस देसी गोवंश के अंदर, इस बैकबोन में वो चीज है कि सूर्य से जो अपनी एनर्जी लेती है और उसको दूध में कन्वर्ट करके हमारे स्वास्थ्य के लिए यह पहुंचाती। तो दोस्तों ये एक अंतर जो डॉक्टर साहब ने बताया वो था, और दूसरी जो धार्मिक बात थी वो बताने का मैंने प्रयास किया। तो यदि आप साहिवाल गाय खरीदना चाहते हो, और इसके साथ में दूसरी क्रॉस ब्रीड का भी एक फोटो आपको दिखाता हूँ, ये इस तरह की दिखेगी। हर लाल गाय साहिवाल नहीं हो सकती। साहिवाल गाय की जो कैरेक्टरिस्टिक थी वो जो इसकी पहचान थी वो डॉक्टर साहब ने हमें बारीकी से बताई। आंखें काली होंगी, गल कंबल के बारे में बताया, और सबसे बड़ी बात तो इसका जो नीचे नाभि थी उसके बारे में। और ये देखिए बड़ी शानदार है, बहुत ही कम खर्च में। तो दोस्तों इस प्रकार है, इस चैनल पर मैं डॉक्टर साहब प्रदीप जी का एक बार फिर से धन्यवाद करता हूँ कि आपने हमारी देसी गोवंश के बारे में इतनी जानकारी हमारे व्यूअर्स को दी। और यदि वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। आने वाले समय में हम हमारी जो 32 में से 28 देसी नस्ल जो बची है कोशिश करेंगे सभी को कवर करने का, आपको दिखाने का। अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान। थैंक्स।